स्वास्थ्य विभाग ड्रग इंस्पेक्टर सोनम जैन ने बताया कि आज सीएमएचओ के निर्देशन में एक बैठक की गई, जिसमें निर्णय लिया गया कि मेडिकल स्टोर को निर्देशित किया जाएगा कि दुकान पर आने वाले सर्दी, जुकाम, बुखार के मरीजों की जानकारी मेडिकल संचालक द्वारा प्रशासन को दी जाएगी। साथ ही दवा लेने आने वाले इन मरीजों के नाम, मोबाइल नंबर, पता लिखा जाएगा। ड्रग इंस्पेक्टर सोनम ने बताया कि सभी मेडिकल स्टोर्स को निर्देशित किया जाएगा कि वो सैनिटाइजर, मास्क एवं दवाओं की कालाबाजारी न करें, अन्यथा कड़ी कार्रवाई की जाएगी। साथ ही दुकान संचालन में सोशल डिस्टेंसिंग का कड़ाई से पालन किया जाए।